पीटीआई के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, इनको बड़ी बुरी आदत है। बुरी तो नहीं, आई एम सॉरी, इट्स अ रॉन्ग वर्ड, ये तो पीटीआई का काम है बुरे वर्ड यूज करना। हुकूमती जमात के नुमाइंदे डॉक्टर शहबाज गिल और हिज़्ब इख्तिलाफ की जमात मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक रखने वाली खातून सियासतदान माइज़ा हमीद को कौन नहीं जानता। ये दोनों शख्सियात अक्सर टीवी टॉक शोज में रौनक लगाए होते हैं। इनकी दिलचस्प लफ्ज़ी झड़पें इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से सोशल मीडिया पर भी सारिफीन की तवज्जो का मरकज़ बनी होती हैं। हाल ही में माइज़ा हमीद और डॉक्टर शहबाज गिल एक निजी टीवी के प्रोग्राम में शामिल थे, लेकिन इस शो में माइज़ा हमीद की ज़बान लड़खड़ाती रही। डॉक्टर शहबाज गिल ने माइज़ा हमीद की ज़बान लड़खड़ाने पर एक ट्वीट कर दी, जिसके बाद सोशल मीडिया सारिफीन माइज़ा हमीद को ट्रोल करने लगे और शहबाज गिल की ट्वीट के कमेंट्स में भी दिलचस्प तबसरे करने लगे। ये सारा माजरा क्या है, ये आपको बताते हैं, मगर इससे कबल आपको अपना चैनल न्यूज़ियम सब्सक्राइब करना पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास और भी बहुत सी दिलचस्प और मज़ेदार खबरें हैं, कहीं आपसे मिस ना हो जाएं। तो फिर कीजिए सब्सक्राइब ताकि आपसे चटपटी मालूमात मिस ना हो और आप बर वक्त एंजॉय कर सकें। एंकर पर्सन सादिया अफजाल के टॉक शो में हुकूमती नुमाइंदे डॉक्टर शहबाज गिल और नून लीग से माइज़ा हमीद, जबकि पीपल्स पार्टी से शर्मिला फारूकी भी मौजूद थी। इन शख्सियात को बजट 2021 पर गुफ्तगू करनी थी। माइज़ा हमीद साहिबा की जानिब से गलत आदाद शुमार पर डॉक्टर शहबाज गिल ने उन्हें मोबाइल फ़ोन पैगामात के जरिए से नहीं बल्कि अज खुद रिसर्च करके बोलने का मशवरा दिया, लेकिन इस शो में माइज़ा हमीद की ज़बान लड़खड़ाती रही। वो क्या कुछ बोलती रही, आइए आपको सुनवाते हैं। देखिए सादिया, अभी आपके सवाल का मैं जवाब देती हूँ। पहली बात तो ये है कि ये जो पीटीआई के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, इनको बड़ी बुरी आदत है। बुरी तो नहीं, आई एम सॉरी, इट्स अ रॉन्ग वर्ड, ये तो पीटीआई का काम है बुरे वर्ड यूज करना। बात यह है कि देखें, ये बात करना कि जी पीपल्स पार्टी की हुकूमत में ये फिगर्स थे, पीएमएलएन की हुकूमत में ये फिगर्स थे, पीएमएलएन में इतनी लोड शेडिंग थी, पीटीआई में इतनी लोड शेडिंग थी, हमें इस चीज से गर्ज नहीं है, कौम को इस चीज से गर्ज नहीं है। अगर ये कहते हैं कि हम इलेक्ट होके आए हैं पार्लियामेंट में। डॉक्टर शहबाज गिल ने जब दौरान शो माइज़ा हमीद की आवाज़ में लर्जिश महसूस की, जिसका इजहार और तिबी मशवरा उन्होंने अपने ट्विटर पर दिया कि आजकल टॉक शोज पर कुछ बाजियां और भाई खांसी की दवाई ज़्यादा पीकर शिरकत कर रहे हैं। बराए मेहरबानी दवाई सिर्फ सोने से पहले पिए, दवाई पीकर ड्राइविंग मत करें और टॉक शो से परहेज करें। इस ट्वीट के बाद ट्विटर सारिफीन भी माइज़ा हमीद को कीमती मशवरों से नवाजने लगे। एक सारिफ ने शरारती ट्वीट इस अंदाज में किया, खांसी की दवाई या ये ने एक बार फिर टुन माहिर मईशत बजट के बारे में अपनी माहिराना टुन ख्यालात का इजहार करते हुए। एक सारिफ को ऐसे शरारत सूझी, उसने शहबाज गिल को रिप्लाई करते हुए लिखा, ये वाला शरबत। एक और सारिफ ने डॉक्टर शहबाज गिल को रिप्लाई करते हुए लिखा, डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने बहुत अच्छे तरीके से छतरोल की है लिफाफों की। आमिर अब्बास लिखते हैं, आजकल बाउंसर पर बाउंसर मार रहे हो गिल साहब। मोहम्मद इरफान नामी सारिफ ने शहबाज गिल को रिप्लाई करते हुए शरारत से लिखा, माइज़ा हमीद गुज्जर की तरफ इशारा है आपका। एक और सारिफ लिखते हैं, जबरदस्त छतरोल। इससे कबल भी इलेक्शन कमीशन के बाहर एक रैली के दौरान जब एक निजी वेबसाइट की एंकर ने माइज़ा हमीद से बात की, तो तब भी माइज़ा हमीद की जबान लड़खड़ाती रही और वो नजरें चुराती रही। आप भी जरा देख लीजिए। 10 मिनट में पहुंच जाएगा। पीएमएलएन खुद कभी भी फंसने वाला नहीं है। हम साफ शफाफ इलेक्शन लड़ने वाले हैं और हम 3 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर बनने वाले हैं। जो एक दफ़ा सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर है उसको अपने आप के खिलाफ जो है खतरा है और डेंजर है और अपने आप को जो है वो फील कर रहा है कि अभी हमें खतरा है। डॉक्टर शहबाज गिल और माइज़ा हमीद के दरमियान अक्सर इस किस्म की सूरत हाल रोनुमा होती रहती हैं। डॉक्टर शहबाज गिल एक टीवी टॉक शो में माइज़ा हमीद को बेटा कहकर मुखातिब भी कर चुके हैं। तो नाजरीन,
आपको क्या लगता है, ये खांसी के शरबत का असर था या कुछ और वजह थी? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिए और न्यूज़म को सब्सक्राइब कीजिए।